बंगोपसागर में बल गटाऊँ बात्या मिचाऊ सदृश लघुचाप गभीर अवपात परिणत होती। रविवार गभीर अवपात बात्यार रूप नेबाकू जाउछि। बात्या आशंका तीव्र होउछि। 5 तारिख में आंध्र उपकूल में कर लैंडफॉल बदलिब पानीपाग। 7 तारिख जाए राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा हेब। सबु बंदर को 1 नंबर विपद संकेत जारी होइछि। 7 तारिख पर्यंत मत्स्यजीवी को समुद्र न जावाकू बारण करा जाइछि। सेहीपरि संभाव्य बात्या 54 ट्रेन बातिल करा जाइछि। बात्या मिचाऊ रेल चलाचल में परिवर्तन करिछि पूर्वतन रेलपथ। भुवनेश्वर छाड़ुवा 12 ट्रेन बातिल होइछि। सेहीपरि भुवनेश्वर दे जाउथुवा 42 ट्रेन बातिल होइछि। पश्चिम और उत्तर पश्चिम दिगरे स्थलभाग मुहां होइछि गभीर अवपात। द कोस्ट लाइन इसका मूवमेंट नियरली नॉर्थवर्ड रहेगा पैरेलल टू कोस्ट लाइन ऑन साउथ आंध्र प्रदेश कोस्ट लाइन। फिर हमारा साउथ आंध्र प्रदेश कोस्ट क्रॉस करने का चांसेस है नेल्लूर एंड मछलीपट्टनम में फोरनून ऑफ 5 दिसंबर। रविवार जेकोसी मुहूर्त में बात्यार रूप नहीं पारे गभीर अवपात पर उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर में पहुंचब। 4 तारिख सकाळे दक्षिण आंध्र और उत्तर तमिलनाडु उपकूल निकटतर होई समांतराल भाव गति करिब। 5 तारिख में नेल्लोर और मछलीपट्टनम मध्य स्थलभाग अतिक्रम करिब बात्या मिचाऊ। लैंडफॉल समय पवनर बेग सर्वाधिक 100 किमी रहिबो बोली पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। एहापर प्रभाव में आसंता काली 7 तारिख जाए राज्य में वर्षा संभावना रही। विशेषकर दक्षिण ओडिशार 5 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं जारी होइछि ऑरेंज अलर्ट। गंजाम गजपति रायगड़ा मालकानगिरी और कोरापुट में 70 ରୁ 200 मिलीमीटर वर्षा नहीं चेतावनी देइछि पाणीपाग विभाग। सेहीपरि नवरंगपुर कलाहांडी कंधमाल और पुरी को दिया जाइछि येलो अलर्ट। आज पागरे हेब परिवर्तन। 4 तारिख संध्यारे वर्षा सहित गजपति गंजाम पुरी और जगतसिंहपुर में पवनर बेग घंटा प्रति 35 ରୁ 45 किमी रहिबो एवं झटका पवन 55 किमी छुईपारे। 5 तारिख संध्यारे पवनर बेग बढ़ी घंटा प्रति सर्वाधिक 60 किमी रहिबो। तेबे ओडिशा पाखापाखि पहुंचला बेलକୁ दुर्बल हो जाइथिबो बात्या। संभाव्य वर्षा को देखि 3 ରୁ 6 तारिख जाए 5 जिले में छुट्टी बातिल करा जाइछि। मालकानगिरी और कोरापुट रायगड़ा गंजाम गजपति जिले में फील्ड ऑफिसर मानक छुट्टी बातिल करिसेंती सरकार। चाषी फसल सुरक्षा पाई जारी होइछि स्वतंत्र निर्देशनामा। अमलक्षम धान काटी सुरक्षित स्थान को नहीं जावाकू दिया जाइछि परामर्श। चाष जमी में जल निष्कासन व्यवस्था करने कह जाइछि। वर्तमान थिला एतिक न्यूज। एमती लेटेस्ट खबर जानिए आम चैनल सह जोड़ी होई रुहतु। चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके रखंतु। जब भी जेकोनोसी पानीपागर सठिक खबर आपण माने आम चैनल माध्यम रे पाई परिबे।